बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज रात और कल 23 सितंबर जुमेरात के रोज़ मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट और आने वाले तूफ़ानी मगरबी सिलसिले की अपडेट के साथ हाजिर खिदमत हूँ, जो कि हफ्ता की शाम से आ रहा है। बदलवर्ज अगले 24 घंटों के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि बालाई इलाकों में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इससे मुल्हिका चंद एक इलाकों में बर्फबारी और बारिश की तवक्को है। पंजाब के मैदानी इलाके स्मोग और धुंध की लपेट में रहेंगे। बदलवज खैबर पख्तूनख्वा के मगरबी इलाकों में बारिशें शुरू हो चुकी हैं और अगले 24 घंटों के दौरान सुबह खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला में मौसम शदीद सर्द और बालाई अजला में अबर आलूद रहने के अलावा हरीपुर, एबटाबाद, मानसहरा, दीर, चित्राल, करम, बोनीर, शांगला, स्वात और वजीरस्तान समेत मुल्हिका इलाकों में बारिश और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी का इम्कान है। सुबह बलूचिस्तान के बेशतर अजला में मौसम सर्द और खुश्क और जुज़वी अबर आलूद रहेगा। शुमाल मशरकी अजला में मौसम शदीद सर्द रहने के अलावा सुबह और रात के औकात में धुंध पड़ने का इम्कान है। सुबह पंजाब के बेशतर इलाकों में मतला जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा। मैदानी इलाके स्मोग और धुंध की लपेट में रहेंगे। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश के इम्कानात और पहाड़ों पर हल्की बर्फबारी के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि सुबह सिंध में अगले 24 घंटों के दौरान मौसम बदस्तूर खुश्क रहेगा। वेदर लवर्स महकमा मौसमियात ने आज से हफ्ते की रात से सोमवार के दौरान 25 सितंबर से 27 दिसंबर के दौरान खतरनाक बारिशों का अलर्ट भी जारी कर दिया है, जिसकी वजह से शुमाल मशरकी और बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और मुल्हिका इलाकों में गरज चमक के साथ शदीद बारिशें, वस्ती और जनूबी पंजाब, बलूचिस्तान और सूबा सिंध के बालाई और जनूब मगरबी इलाकों में भी ज़बरदस्त बारिशों का इम्कान जाहिर किया है। मज़ीद तफसीलात के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाजिर होंगे नई रिपोर्ट के साथ। अल्लाह हाफिज़।